तो गैस भैया जी पीसी वाले एग्रेसिव प्राइस में एक पीसी लाए हैं, जो कि हम बात करते हैं Ryzen 5 7600 प्रोसेसर है इसके अंदर, मदरबोर्ड है B650 गेमिंग, 16 GB 5200 मेगाहर्ट्ज रैम है, 500 GB हार्ड ड्राइव है, 550 वाट गेमिंग पावर सप्लाई है इसके अंदर, और ग्राफिक्स कार्ड 7600 XT 16 GB का ग्राफिक्स कार्ड है इसके अंदर। और जो कि हम बात करते हैं कैबिनेट, 4 पंखा के साथ गेमिंग कैबिनेट है। इसका प्राइस मात्र होने वाला है 63,000, और साथ में ही कीबोर्ड माउस भी हम फ्री में दे रहे हैं। ये प्राइस हम मार्केट में पता करें, कहीं भी मिलने वाला नहीं, कहीं भी आप विजिट कर लें।